आपका आज का सवाल है, किस पेड़ को काटने पर बच्चे की रोने की तरह आवाज आती है? आपके ऑप्शन हैं ए. देवदार, बी. शीशम, सी. मेड्रिड, डी. आम। आपका सही जवाब है सी. मेड्रिड। आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक एंड ऐसी मज़ेदार जीके क्विज के लिए चैनल सब्सक्राइब करें।